इस बार जो कंपटीशन बहुत ही अच्छे तरीके से ऑर्गेनाइज हो रहा है यहाँ नेशनल शूटिंग चैंपियनशिप में। जिस तरह से पिछले सालों में परेशानी आती रही हैं, इस तरह की परेशानियाँ इस बार नहीं आई हैं कम से कम। और जो सबसे ज़्यादा दिक्कत आती है शूटर्स को, वो आती है डिटेल्स अलॉटमेंट में। किसी का एग्ज़ाम होता है, किसी की कुछ और दूसरी मसरूफियात होती हैं, जिसकी वजह से लोगों को डिटेल्स अलॉटमेंट में प्रॉब्लम आती थी। इस बार हालांकि पार्टिसिपेशन भी बहुत ज़्यादा है, तकरीबन 8,000 शूटर इस बार पार्टिसिपेट कर रहे हैं नेशनल शूटिंग चैम्पियनशिप में देश भर से। लेकिन फिर भी किसी तरह की दिक्कत लोगों को नहीं आ रही है, क्योंकि 1 महीने पहले ही जो रिलीज़ कर दी गई थी डिटेल की लिस्ट पूरी शूटर्स की, जिसकी वजह से लोग अपने आ रहे हैं अपनी डिटेल्स के हिसाब से और अपने मैचेस करके वो लौट जा रहे हैं। और जिनको अभी भी दिक्कत आ रही है कुछ शूटर्स को, उसको भी बहुत अच्छे से यहाँ पर एंटरटेन किया जा रहा है। यहाँ मैं ख़ास तौर से जो कंपटीशन के ऑर्गेनाइज़र हैं, नेशनल राइफल एसोसिएशन के सभी ऑफिशियल्स, और पवन जी जो डायरेक्टर हैं इस कंपटीशन के, मैं उनकी काफ़ी तहे दिल से मैं उनकी तारीफ़ करना चाहूँगा। और उनका काम वाकई काबिले तारीफ़ है, और मुझे उम्मीद है कि और ज़्यादा इम्प्रूवमेंट आएगा आने वाले सालों में नेशनल शूटिंग चैम्पियनशिप और बाकी जो कंपटीशन होते हैं नेशनल लेवल। मैं एक इंटरनेशनल प्लेयर हूँ और मैंने कई जगह पे भी जाके पार्टिसिपेट किया, इंडिया को रिप्रेजेंट किया, लेकिन इस तरह की शूटिंग रेंजेस आज तक नहीं देखी हैं। मोरओवर NRA स्टाफ ने बहुत ही ज़्यादा मेहनत की है इसको वेल ऑर्गेनाइज करने के लिए। जैसा कि यहाँ ये जो रेंज है ये शहर से काफ़ी दूर है। NRA की तरफ से शटल बस का अरेंजमेंट है, जिससे कि शूटर्स को कुछ किसी तरह की परेशानी नहीं हो रही है आने जाने के लिए। बहुत ही वेल ऑर्गेनाइज्ड है। और जैसे कि कुछ शूटर्स हैं जिनको अपने एग्ज़ाम्स के लिए जाना था, फेडरेशन ने उनके लिए भी थोड़ा सा एडजस्टमेंट की है, जो कि बहुत अच्छी बात है, ताकि शूटर्स की पढ़ाई पे भी इफेक्ट ना आए। तो कह सकते हैं कि NRA ने अपना 100% दिया है। भोपाल में आने के बाद आई वॉज वेरी इम्प्रेस्ड अबाउट द कंडक्ट ऑफ द कॉम्पिटिशन्स. It was, if not on par with international standards, I would say we are better than most countries. The juries were professional. The timings of the details were absolutely punctual and on time. I could not find any mistake. I was trying to see whether we really match up to international standards, and I'm very happy to say, in fact, I'm very proud that India is not only becoming a world #1 in shooting, but the overall conduct of competitions has improved to a great extent. I congratulate the NRAI, and I hope this level of conduct of competition, the discipline, punctuality and professionalism, extends to each and every NRAI range in India. Thank you.